अस्सलाम वालेकुम। मेरा नाम है सावल खान और आप देख रहे हैं इलेक्ट्रीशियन सावल। दोस्तों, आपको ये जानकर हैरानी होगी कि इलेक्ट्रीशियन के लिए बोर्ड बनाना निहायत आसान होता है और यही काम एक आम बंदा भी कर सकता है। अगर हम बात करें तो सिर्फ ये दो चीज़ें लगाकर हम एक इलेक्ट्रीशियन की तरह एक बोर्ड बना सकते हैं। तो सबसे पहले आपको मैं बताऊं, ये एक बटन है और ये एक सॉकेट है। हमारे पास जो घरों में होते हैं वो इस तरह के बोर्ड होते हैं। मैंने आपको समझाने के लिए एक छोटा सा एक बोर्ड लिया है ताकि आपको अच्छे तरीके से समझ आ जाए। सबसे पहले हम इन दोनों को लगा लेते हैं। मैं सबसे पहले बटन के पेच निकाल लेता हूँ। ये बटन मैंने लगा दिया और इसके पेच लगा दिया। उसके बाद बारी आ गई है सॉकेट की। सॉकेट भी हम इसी तरह लगाएंगे। इसको हम एक दो कस लेंगे। उसके बाद जो बारी आ जाती है वो है इनके कनेक्शंस की। कनेक्शन दोस्तों बहुत इजी है, आप बस देखते रहें और समझते रहें और फिर देखते हैं। ये मैंने एक वायर ली है, ये देख। यहाँ से मैं इसको नाप लेता हूँ कि मैंने कितना इसको वायर देनी है। ये मैंने नट खोल लिया है। ये दोस्तों एक तार लगी है और दूसरी तार हम सॉकेट में लगाएंगे। ये इसको मैं मज़ीद खोल लेता हूँ ताकि तार हमारी आसानी से चली जाए। तो दोस्तों, हमारा 50% काम हो गया है और अब बाकी हमारा 50% काम रहता है। अब दोस्तों बारी आ जाती है इनको करंट देने की। दोस्तों, आप ये याद रखें कि न्यूट्रल हमेशा सॉकेट को देनी है और जो फेस है, फेस यहाँ पर बटन को देनी है। बटन के पास इधर फेस आएगी और फेस ये आउटपुट करेगा यहाँ से यहाँ पर। ये इसको इधर फेस आ जाएगी। उसके बाद आ जाएगा न्यूट्रल। न्यूट्रल हम इसको डायरेक्ट लगाएंगे। न्यूट्रल इधर आ जाएगा और फेस इधर आ जाएगा। तो मैं इधर लगाता हूँ। एक तार में लेता हूँ ये रेड वाली। उसके बाद ये मैं वाइट वाली तार लेता हूँ ताकि आपको आसानी से समझ आ जाए।
लेकिन बाज़ औक़ात ये दोनों तारें लगी होती हैं। तो आपको समझने के लिए आपको सबसे पहले मैं ये बता देता हूँ कि जहाँ पर हमारी जो टेस्टर की लाइट है वो ग्लो करे वो हमारी फेस है, और जहाँ पर ग्लो ना करे वहाँ पर हमारी न्यूट्रल हो। तो आपने ये ध्यान रखना है। उसके बाद मैं ये लेता हूँ। ये मैं इसको न्यूट्रल दे रहा हूँ डायरेक्ट।